नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हर्षिप रेडियो के चैनल में। आज हम दोस्तों बात करेंगे मारुति सुजुकी स्विफ्ट के हिडन फीचर की, जो कि है वैली मोड। तो दोस्तों जो ये वैली मोड होता है उसके अंदर क्या होता है, जो भी हम मान लीजिए हम गाड़ी को लॉक अनलॉक करते हैं, देखिए तो आप ये इस तरीके से हमारी चर्प की आवाज आती है। अनलॉक के टाइम पे 2 और लॉक के टाइम पर 1 चर्प की आवाज आती है। अगर हमें इन चर्प को डीएक्टिवेट करना है तो हमें क्या करना होगा, वैली मोड को ऑन करना होगा। ये हमारा वैली मोड है। तो दोस्तों अभी हम उसका प्रोसीजर बताएंगे, वैली मोड को कैसे डीएक्टिवेट और एक्टिवेट करें। सबसे पहले जो हमें है वैली मोड को एक्टिवेट करने के लिए हमारा जो ड्राइवर डोर है उसको ड्राइवर डोर को क्लोज रखना होगा। फिर जो हमारा की सिलेंडर है उसमें की इंसर्ट करनी है जल्दी से, और की जल्दी से इंसर्ट आउट करनी है। फिर हमें क्या है, जो अलार्म बटन हमें दिया गया है इसको हमें दबाए रखना होगा कुछ 3 to 4 सेकंड्स के लिए। देखिए दोस्तों आप प्रॉपरली देख पा रहे हैं कि इधर रेड एलईडी चल रही है, वो 1 मिनट के लिए चलेंगे, मतलब कि हमारा जो वैली मोड है वो एक्टिवेट हो गया है। अब हमारा कोई भी दोस्तों हमारी जो गाड़ी है ये बीप नहीं करेगी, देख सकते हैं आप। और दोस्तों मान लीजिए हमें दोबारा से फिर इसी प्रोसीजर मान लीजिए चर्प और इस बीप को वापस लाना हो कि लॉक अनलॉक के टाइम पे ये बीप करे, तो हमें क्या करना होगा, वापस से यही प्रोसीजर, हमें डोर क्लोज होना चाहिए हमारा। की सिलेंडर में हम की को इंसर्ट इन करेंगे जल्दी से, फिर जल्दी से इंसर्ट आउट करेंगे। फिर हमें वही 3 to 4 सेकेंड्स के लिए इस अलार्म बटन को प्रेस करना होगा। ये देखते हैं अब, मतलब कि अब एक लॉन्ग जर्प आई है, इसका मतलब है जो वैली मोड हमारा है वो डीएक्टिवेट हो गया है। और अभी हम जैसे कि हम की को डोर लॉक अनलॉक वाले बटन को प्रेस करेंगे तो ये चर्प की आवाज देगा। तो दोस्तों जिसकी मैंने बात करी वो तो हो गया वैली मोड। मान लीजिए हमें कि शॉर्ट टाइम के लिए हमें इसको कि मतलब कि आवाज ना करे, कि हमने कि लॉक अनलॉक किया तो आवाज ना करे, तो इसके लिए हमें क्या करना है, मान लीजिए हमें अब ये नॉर्मली हमारी आवाज करती है, मतलब चर्प देती है गाड़ी। अगर हमें दोस्तों इस चर्प को कुछ मतलब पर्टिकुलर टाइम के लिए हमें कुछ ऑफ करना है, तो हम क्या करेंगे, दोनों ही जो लॉक और अनलॉक का बटन है इसको दोनों को इकट्ठा दबाएंगे। दोनों को इकट्ठा दबाने के बाद हम इसको जैसे ही हम कुछ सेकेंड्स के लिए करेंगे तो ये कोई भी आवाज नहीं करेगा। ये 4 सेकंड्स के होता है, देखिए आप, जैसे ही अब ये आवाज कर रहा है इसको दबाएंगे हम, फिर ये टेम्परेरीली मतलब कि 3 to 4 टाइम या सेकंड्स के लिए कोई भी हम प्रेस करेंगे तो ये आवाज नहीं करेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। तो दोस्तों और भी हम वीडियो बनाएंगे जिसके हम और भी इस गाड़ी के हिडन फीचर्स, बलेनो, क्रेटा और भी डिजायर वगैरह सबके हम हिडन फीचर्स को कवर करेंगे, मतलब कोई भी अलग अलग फीचर्स को कवर करेंगे। और दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों।